बारिश थम चुकी थी, पर सड़कों पर अब भी पानी बह रहा था और उस पानी में एक छोटा सा कागज का नाव तैर रहा था। वो एक अखबार के पन्ने से बना था, डेयरी न्यूज के विज्ञापन वाले हिस्से से। वो कभी झूलता, कभी डूबता और फिर ऊपर आकर गर्व से आगे बढ़ जाता। नाले के पानी में घूमता हुआ विचम स्ट्रीट की ओर जा रहा था, ठीक उस ट्रैफिक लाइट की दिशा में जो अब बुझ चुकी थी। बारिश को एक हफ्ता हो चुका था। हवा और तूफान ने बिजली के तार गिरा दिए थे। शहर अंधेरे में डूबा था, लेकिन उस अंधेरे में एक चमकीला रंग दौड़ता जा रहा था। पीले रेनकोट और लाल गैलोश पहने एक छोटा सा लड़का। वो था जॉर्ज डेनब्रो, सिर्फ 6 साल का। उसका बड़ा भाई बिल, जिसे स्कूल में सब स्टार्टरिंग बिल कहते थे, बीमार था। फ्लू से जूझता हुआ बिस्तर पर लेटा था। पर वही बिल था जिसने ये छोटी सी कागज की नाव बनाई थी। जल चलो छोटी नाव। जॉर्ज खुशी से दौड़ रहा था। उसके कदमों के नीचे पानी की छींटें उछल रही थी। उसकी हुड पर बारिश की बूंदें टक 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 कर रही थी, जैसे किसी टिन की छत पर गिरती हों। वो आवाज सुकून भरी थी, जैसे घर में बैठे कोई लोरी सुन रहा हो। वो दौड़ते हुए उस जगह पहुंचा जहां सड़क टूट गई थी। बारिश ने डामर को फाड़ दिया था, जैसे धरती खुद अपने भीतर रास्ता बना रही हो। पानी वहां से बहता हुआ एक छोटा सा झरना बन गया था और जॉर्ज की नाव उसी धारा में फंस गई थी। वो हंसा, चलो, और तेज, और उसकी नाव, मानो उसकी बात सुन रही हो, बिजली की तरह आगे बढ़ी। घर में कुछ घंटे पहले बिल बिस्तर पर बैठा था, तकिए के सहारे। उसके गाल बुखार से लाल थे, लेकिन आंखों में चमक थी। वो धीरे धीरे अखबार को मोड़ रहा था और उसकी उंगलियों में अजीब सी सफाई थी। अब गग्गुल्फ का वैक्स लाना, जॉर्ज, बिल ने कहा। वो क्या है? सेलर में है, नीचे वाली रैक पर। जॉर्ज का चेहरा उतर गया। उसे तहखाना, सेलर, पसंद नहीं था। वो जगह हमेशा गीली और बदबूदार लगती थी, जैसे वहां कुछ छुपा हो, कुछ जो सांस ले रहा हो, कुछ जो इंतजार कर रहा हो। उसने दरवाजा खोला और हाथ बढ़ाकर स्विच ढूंढा, पर जैसे ही उंगलियां आगे बढ़ी, उसके मन में वो पुराना डर लौट आया कि कहीं कोई बालों वाला पंजा उसकी कलाई पकड़कर उसे अंधेरे में न खींच ले जाए। उसने गहरी सांस ली और क्लिक, स्विच दबाया। कुछ नहीं। बिजली तो गई हुई थी। उसका दिल धड़कने लगा। अब क्या करूं? उसने खुद से कहा। अगर वो वापस जाकर कहे, बिल, मैं नहीं गया नीचे, डर लगता है, तो बिल हंसेगा नहीं, बल्कि नाराज होगा। बब्बेवकूफ मत बनो, जॉर्ज। नाव चाहिए या नहीं? उसने खुद को संभाला। नाव चाहिए, और सीढ़ियां उतर गया। वो जल्दी जल्दी खोजने लगा। पुरानी पॉलिश, बोतलें, एक टूटी लालटेन और फिर एक डिब्बा जिस पर मोटे अक्षरों में लिखा था, गल्फ। वो डिब्बा पकड़कर भागा। ऐसा लगा जैसे कोई पीछे से उसका शर्ट खींच लेगा। पर वो किचन में पहुंच गया और जोर से दरवाजा बंद कर लिया। धम। जॉर्जी, जरा और जोर से पटक सकते थे? मां की आवाज आई। सॉरी मॉम, बिल ने धीरे से कहा। तू पूरा वेस्ट है, जॉर्जी। जॉर्ज हंस पड़ा। डर गायब हो गया। नाव को जलरोधी बनाना। बिल ने वैक्स पिघलाया और उसकी खुशबू कमरे में फैल गई। अगर ये वैक्स नहीं लगाया तो नाव भीग जाएगी, उसने कहा। क्या मैं करूं? जॉर्ज ने पूछा। कर, बस ज्यादा मत लगाना, वरना नाव डूब जाएगी। दोनों ने हंसते हुए नाव पर वैक्स लगाया, और जब नाव तैयार हो गई तो वो चमक रही थी, जैसे किसी सपने का टुकड़ा। बहुत बढ़िया, बिल। जा, दौड़ इसे। बस सावधान रहना। जॉर्ज ने अपने भाई को देखा। काश तू भी आ पाता, काश, बिल ने कहा और मुस्कुराया। फिर बाहर विचाम स्ट्रीट पर अब जॉर्ज दौड़ रहा था। बारिश की महक और हवा की ठंड में उसकी नाव उसके आगे भाग रही थी और वो खुद उसके पीछे। फिर उसने देखा, पानी एक खुले स्टॉर्म ड्रेन में गिर रहा था। एक अंधेरा गोल मुंह जो सब कुछ निगल रहा था। ओ नो! वो भागा, पर फिसल गया।
घुटना छिल गया और उसकी नाव ड्रेन में समा गई। वो घुटनों के बल बैठा और नीचे झांका। पानी की आवाज गूंज रही थी, जैसे किसी गुफा में तूफान। और तभी उसने दो पीली आंखें देखी। वो जम गया। किसी जानवर की होंगी, उसने सोचा, बिल्ली या कुत्ता। पर तब एक आवाज आई, हाय जॉर्जी। वो चौंक गया। ड्रेन के भीतर एक जोकर था। सफेद चेहरा, लाल बाल और चौड़ी मुस्कान। हाथ में रंग बिरंगे गुब्बारे और दूसरे हाथ में वो नाव। नाव चाहिए जॉर्जी? जोकर ने मुस्कुराकर पूछा। हां चाहिए, जॉर्ज ने कहा। और गुब्बारा? मुझे मना किया है, अजनबियों से चीजें नहीं लेना। सही कहा तुम्हारे पापा ने, जोकर ने हंसकर कहा। लेकिन अब हम अजनबी नहीं। मैं हूं पेनीवाइज द डांसिंग क्लाउन और तुम हो जॉर्ज डेनब्रॉ। अब हम दोस्त हैं, है ना? जॉर्ज हंस पड़ा। शायद। हां, और सर्कस की खुशबू सूंघ सकते हो? अचानक जॉर्ज को मूंगफली, कॉटन कैंडी और फ्रेंच फ्राइज की खुशबू आई। पर उसमें कहीं एक गंध और थी, सीलन और सड़न की गंध, वो तहखाने जैसी। फिर भी उसने कहा, हां सूंघ सकता हूं। आओ नाव ले लो, पेनीवाइज ने कहा। और गुब्बारे भी। सब उड़ते हैं, सब तैरते हैं। जॉर्ज ने हाथ बढ़ाया और उसी पल जोकर ने उसका हाथ पकड़ लिया। और मुस्कान मुस्कान नहीं रही, वो बदल गई। उसके दांत जैसे जानवरों के हों। और वो आवाज, वे सब तैरते हैं जॉर्जी, और जब तुम नीचे मेरे साथ होगे तब तुम भी तैरोगे। उसके बाद बस चीखें थी, बारिश थी और लाल बहता पानी।